हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चानल शिल्पेस किचन आज हम बना रहे हैं दानेदार बेसन के लड़ू यह हमने दो कटोरी बेसन देर कटोरी बुरा बादाम के स्लाइस और पोना कटोरी देसी घी लिया है थोड़ा सा इलाची पाउडर लेंगे यह हमने घर की कटोरी जिससे सभी कुछ नाप कर लेंगे अब एकणाई में देसीगी और बेसन को अड़ कर दीगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे गेस की फ्लेम को कमी ही रखेंगे वरना आपका बेसन जल्वी सकता है इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से भूलेंगे और इसे साइड से हटाते रहेंगे वरना ये साइड से लग जायेगा आप देख सकते हैं इसका काफी कलर चेंज होने लगा है और इससे अच्छी खुश्पू भी आनिश हो जाएगे जैसे जैसे बेसन बुनेगा इसका कलर काफी चेंज हो गया है अब इसमें हमने 2 टेबल स्पून पानी आड़ किया है अगर आपका बेसन नॉर्मल है तो आप इसमें पानी आड़ करेंगे अगर आपका बेसन पहले से ही मोटा है तो इसमें पानी आड़ करने की जरूरत नहीं पानी हमने इसलिए आट किया जिससे लड्डू में दानी बन जाए और जैसे जैसे जहाग खतम दो यह होगी अब इसे हम चलाना बंद कर देंगे आप इसे ड्रयफूर्स एट करेंगे हमने हिया बदाम एट किया है आप कोई भी ड्रयफूर्स Mega आट कर सकते हैं अब थोड़ा से लाइची पाउडर एड़ करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लिए अब इसे ठंडा करने के लिए हम एक बावल में निकाल लिए इसे कड़ाई में नहीं छोड़ना है कड़ाई काफी गरम है नहीं तो ये ज्यादा कलर ले लेगा और ये जल भी सकता है और इसे अच्छे से ठंडा कर लेंगे जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए तब इसमें हमने बुरा एड़ करनी है हमने यहां बुरा एड़ किया आप यहां पिसी शुगर भी एड़ कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लिए आपको यहां धियान रखना है कि गरम मिक्षर में बूरा या पिसी शुगर एड़ नहीं करेंगे आपको जब तक यह बिल्कुल अच्छे से ठंडा ना हो जाए तब तक आपको बूरा या पिसी शुगर एड़ नहीं करनी है वरना यह पानी छोड़ देगा और यह काफी किसी भी साइज का पनाकर तैयार कर सकते हैं हमने यह इसे मीडियमसाइज का पना आए आप उसी चोटा बड़ा, किसी भी साइज का बना सकते हैं ऐसे ही हम सारे मिक्षर के लड्डू बनाकर तैयार कर लीगे अब इनके उपर हम कुछ बादाम की स्लाइसिस लगा लेंगे आप यहां कोई भी ड्रैफूर्स लगा सकते हैं या नहीं भी लगाएंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसी सारे लड्डू बना कर तयार कर लिए अब मैं आपको एक लड्डू दोड दिखाती हूं कितना सोफट और दानेदा लड्डू बनकर तयार हुआ है अगर आपको पसंद आए तो आपको लृट प्लाइग, शेर और सब्सक्राइब करना मत भूला